मान लो आप किसी कारण अपनी ट्रेन को समय से नहीं पकड़ सके, ट्रेन आपसे छूट गई, तो क्या करोगे? चलिए जानते हैं। रेलवे के नियम के अनुसार अगर कोई व्यक्ति अपने स्टेशन पर लेट पहुंचता है और उसकी ट्रेन छूट जाती है, तो वो व्यक्ति अगले आने वाले 2 स्टेशन से जाकर उस ट्रेन को पकड़ सकता है। लेकिन अगर इसमें भी वो ट्रेन पकड़ने में असफल रहता है, तो टीटी आने वाले 2 स्टेशन के बाद या 1 घंटे के बाद आपकी सीट किसी और यात्री को दे सकता है। वैसे आपसे कभी ट्रेन छूटा है? कमेंट में जरूर बताइएगा।